पाक बिजनेस एक्सप्रेस, बर वक्त हर वक्त। ओवरनाइट नॉन स्टॉप खुशगवार और आरामदेह मुसाफत। LCD पर फेवरेट प्रोग्राम्स और म्यूजिक। PC के खाने अब टिकट पैकेज में। इमरजेंसी की सूरत में ट्रेन पर मौजूद पैरामेडिकल और 1122 से डायरेक्ट राब्ता। ऑनलाइन बुकिंग की सहूलत, टिकट होम डिलीवरी की सहूलत, कुशादा आरामदेह और एयर कंडीशन हॉल, नमाज की अदायगी के लिए जगह, स्नैक बार और गिफ्ट शॉप, मुफ्त कंप्यूटर कियोस्क, साफ सुथरे वॉशरूम। पाक बिजनेस एक्सप्रेस, बर वक्त हर वक्त। लाहौर से कराची, कराची से लाहौर, रोजाना शाम 4 बजे।